नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त योगेश परमार एक नया वीडियो लेके आया हूँ। एलईडी बल्ब पट्टा एलईडी बल्ब पट्टे को किस प्रकार रिपेयर किया जाता है, मैं आपको आज बताता हूँ। मैंने पिछली बार एलईडी झालर को रिपेयर करना किस प्रकार बताया था। मेरे बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया था कि एलईडी बल्ब के पट्टे को किस प्रकार रिपेयर किया जाता है। मैं आपको बताता हूँ कि एलईडी बल्ब के पट्टे को किस प्रकार रिपेयर किया जाता है। दोस्तों, इसमें 3 सर्किट होते हैं। इसकी एलईडी होती हैं 150 वोल्ट की एलईडी होती है। इसमें 50-50 करके 3 सर्किट बनाए जाते हैं। इस सर्किट को ये 3 झालर मतलब 3 झालर बनाई जाती है। उस प्रकार इसको 3 सर्किट में बेल्ट बनाया जाता है। किसी में 3 रहता है, बहुत सारे में 6 भी रहते हैं। दोस्तों, इसको किस प्रकार चेक करना है ये मैं आपको बताता हूँ। इसके पहले आपने को क्या लगेगा, एक प्लायर की ज़रूरत पड़ेगी दोस्तों, एक टेस्टिंग लैंप जो मैंने आपको पिछली बार भी बताया था। ये 5 वाट से 15 वाट का लैंप है। बहुत सारे दोस्तों ने मेरे को कमेंट किया था कि 5 वाट का लैंप नहीं मिलता है, तो दोस्तों आप 15 वाट का भी लैंप ले सकते हो। और 15 वाट के लैंप के साथ एक होल्डर, ये साधारण होल्डर, इस लैंप को अपन 0 वाट का भी बोलते हैं। 0 वाट लैंप का ये कहीं भी आपको इलेक्ट्रिक की दुकान पे मिल सकता है। और दोस्तों, कभी ये ना मिले तो इसकी जगह आप CFL ज़रूर ले सकते हो। CFL 5 वाट, 15 वाट, 10 वाट की CFL से भी आप इसको टेस्ट कर सकते हो। टेस्टर से ही टेस्ट नहीं होती है, इसलिए इसको साधारण तरीके से मैं बता रहा हूँ कि ये 0 वाट पर आपको मिल जाएगा। और एक टेस्टिंग लैंप, इसको इस प्रकार टेस्टिंग लैंप अपन ने तैयार कर चुका हूँ। और ये किस प्रकार आप जानते हो, एक साधारण लैंप है। और होल्डर को किस प्रकार 2 वायर में लगाकर टेस्टिंग लैंप बनाया है, ये आप अच्छे से जानते हैं। ये होल्डर आपको साधारण कहीं से भी मिल सकता है और बल्ब पे भी मिल सकता है। अब इसको किस प्रकार चेक करना है ये मैं आपको बताता हूँ। टेस्टर के माध्यम से आप सबसे पहले सॉकेट पे आ जाइए। सॉकेट को स्विच ऑन करिए। स्विच ऑन करने पे आप पावर दिख रहा है, ये पावर आ गया दोस्तों। पावर पे नहीं लगाते हुए बल्ब का एक सिरा न्यूट्रल पे लगाना है दोस्तों। इसको आराम से देखिए, ये न्यूट्रल है, ये पावर है। पावर पे नहीं लगाना है, सिर्फ न्यूट्रल पे। तो बल्ब का एक सिरा आपको न्यूट्रल पे लगाना है इस प्रकार। ये आपने न्यूट्रल पे लगा दिया दोस्तों, ये न्यूट्रल पे लग गया। स्विच आप ऑफ कर दीजिए। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ, यह है एलईडी का पट्टा। पट्टे के पावर, न्यूट्रल और पावर। स्विच बंद है अभी। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ, इसमें एक सर्किट रहता है। ये सर्किट इनकमिंग से आउटगोइंग का काम करता है। इसमें एक छोटी सी प्लेट वगैरह लगी हुई है, रजिस्ट्रेशन वगैरह जो भी इसके अंदर लगे हुआ। और ये एक पुश बटन है, जो पुश बटन आपको एक्शन चेंज करते हैं। ये बहुत सारी एक्शन में जो चलते हैं, जो 10-15 एक्शन होती है, कोई फास्ट चलता है, कोई धीरे चलता है। उस प्रकार इसमें 3 सर्किट रहते हैं। यह इनकमिंग यहाँ से चालू होती है, इनकमिंग आउटगोइंग। या आउटगोइंग में एलईडी 1, 2, 3, ये ब्लू कलर की है, ये ग्रीन कलर की है, ये रेड कलर की है। अब हम इसको ऑन करते हैं। ऑन करने में इसमें सिर्फ एक ही सर्किट चालू है, रेड वाला। कभी कभी दोस्तों ये रेड भी बंद रहता है, तो आप ये मत समझना। अब यहाँ से अपन पावर टेस्ट चेक करेंगे दोस्तों। 1, 2, 3। यहाँ से कभी कभी क्या होता है दोस्तों, फेस न्यूट्रल फेस पे लगने की वजह से पावर पीछे की तरफ भी आ जाता है इस प्रकार। ये पीछे की आप यहाँ से भी चेक कर सकते हो। 1, 2, 3। ठीक है दोस्तों, अब आप इसको पहले अच्छे से बेल्ट को जमा लीजिए। इस प्रकार आपका बेल्ट पूरी तरह से जम चुका है। इसे जमा लीजिए इसको अच्छे से जमने के बाद आपको क्या करना है, ऑन करने के बाद आप बल्ब का एक होल्डर का एक सिरा, पहले आप टेस्टिंग लैंप चेक कर लीजिए कि आपका टेस्टिंग लैंप चालू है। टेस्टिंग लैंप मैंने चेक कर लिया, ये इस प्रकार चालू हो गया। अब आपको इसको ये एक सिरा आपने न्यूट्रल में लगा रखा है, एक सिरा मेरे हाथ में। इसको किस प्रकार एलईडी को चेक करेंगे ये मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ से पहला सर्किट है दोस्तों, ये पहला सर्किट देखिए आप, ये यहाँ तक पावर आ रहा है, इसका मतलब यहाँ से पावर स्टार्ट हो गया। ठीक है दोस्तों, अभी इसको छोड़कर 1, 2 और 3 इसको चेक करेंगे। यहाँ तक पावर आ रहा है दोस्तों,
इसी प्रकार यहाँ तक पावर आ गया। आप चाहो तो एक एक गिन के भी चेक कर सकते हो, और नहीं तो आप इसे थोड़ा सा आगे बढ़ के इसको ब्लू को चेक करना। अपन ब्लू से स्टार्ट हुए दोस्तों, ये वाली ब्लू। अब अपने को ब्लू चेक करना है, तो ब्लू चेक करते हुए अपन यहाँ आ गए। ये देखना है यहाँ पावर आ रहा है, देखा दोस्तों, यहाँ तक पावर आ रहा है। इसको इस प्रकार चेक करना है, मतलब आपका पावर यहाँ तक आ रहा है, मतलब यहाँ तक की एलईडी आपकी लाइन ठीक है। और इसको चेक करने पे बल्ब की स्थिति आपको मैं बताता हूँ। इस प्रकार बल्ब चलेगा, ठीक है, इस प्रकार और आगे बढ़ जाइए। दोस्तों इसको टेस्टर से चेक नहीं कर पाते हैं, टेस्टर या फिर मल्टीमीटर वगैरह से चेक करते हैं। मैंने एक साधारण तरीके से आपको बल्ब से चेक करके दिखा रहा हूँ। इस प्रकार बेल्ट को बढ़ते जाइए, आपको यहाँ तक देखिए, ये यहाँ तक पावर आ रहा है, मतलब आपकी एलईडी यहाँ तक चालू है। ये देखिए दोस्तों, ठीक है, बहुत ईजी आप कर सकते हो। बस इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको कि पावर का मामला है, थोड़ा सा रिस्क वाला है। आप अपने पैरों में चप्पल है और चप्पलें पहन के ही रखें। इसे आगे बढ़ते जाइए आप, जहाँ आपको लगे कि ब्लू बल्ब आया, ब्लू को चेक करिए। अब यहाँ तक देखिए दोस्तों, ये यहाँ चेक कर रहा हूँ मैं, ये ब्लू बल्ब ये चालू हो गया, मतलब आपका पावर यहाँ तक आ रहा है। ठीक है दोस्तों, इस सर्किट को आगे बढ़ते जाइए आप, इस प्रकार आगे बढ़े। आपको लगे इसको बहुत प्यार से खुलाओ, ये खुला हुआ है, ये यहाँ तक पावर आ रहा है आपका। इसको और आगे बढ़िए आप, बढ़ते जाइए ब्लू पे। ब्लू सर्किट देखती है, देखिए ये यहाँ आ गया। इस प्रकार इसको थोड़ा सा हाथ से आप आराम से, थोड़ी सी सावधानी, ठीक है, शायद कुछ हिलने की वजह से सर्किट बंद हो रहा है। ये आ गया, यहाँ तक पावर आपको मिलने लग गया। और आगे बढ़िए आप, यहाँ तक पावर आ गया। ये आपको, ये देखिए, ये यहाँ वायर टूटा हुआ है, ये टूटा हुआ वायर। अब इसको आप अपना स्विच बंद कर दीजिए, ऑफ कर दीजिए, और इसको किस प्रकार लगाना है ये मैं आपको बताता हूँ। इसको प्यार से उठाइए ऐसे। अब ये आपका वायर एक टूटा हुआ है, ये वाला टूट चुका है। इस वायर को ऐसे करिए, अंदर कैप में डालिए। एलईडी के 2 सिरे होते हैं, प्लस माइनस सीरीज में लगे हुए होते हैं। अब एक सिरा आपको यहाँ लगाना है, ये यहाँ लगाइए आराम से दोस्तों। इसके वायर बड़े नाजुक होते हैं। इस प्रकार आपने लगाया, आराम से लग जाएगा। ये आपने लगा दिया इसको थोड़ा सा टाइट कर देना आप, ठीक है दोस्तों। ये टाइट हो गया। अब इसको आराम से आप ऐसे लगा सकते हो। इसको लगा दिया, फिर आप व्यवस्थित उसको वैसे प्रकार जमा दीजिए जिससे आगे का सर्किट अपन चेक कर सकें। आपके 2 सर्किट चालू हो गए। ऑलरेडी एक सर्किट चालू था, 2 सर्किट हो गए। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना दोस्तों कि आपको ये वीडियो किस प्रकार लग रहा है। देखिए दोस्तों, आपके 2 सर्किट चालू हो गए, रेड और ब्लू। अब आपका एक ग्रीन सर्किट बंद है। इसको किस प्रकार चेक करना ये भी मैं आपको बता रहा हूँ। उसी प्रकार वहाँ से स्टार्ट होना है। बल्ब का एक सिरा लेना है, ये बल्ब का एक सिरा है अपना, यहीं से स्टार्ट होना है। सेकेंड वाला बंद है, यहाँ तक। ये देखिए यहाँ पावर आ रहा है। इससे आगे बढ़िए आप, आगे बढ़ के यहाँ देखेंगे, यहाँ तक पावर आ रहा है, ये पावर। और दोनों सिरे में से आप किसी में भी लगा के देख सकते हो, आपको पता चल जाएगा।
यहाँ तक पावर आ गया आपका। इसी प्रकार आप फिर आगे बढ़ते जाइए आप। ये यहाँ ग्रीन आ गया, आप यह देख सकते हो, ये देखिए ये पावर आ गया, ये चालू हो गया आपकी ग्रीन। फिर आगे बढ़िए आप, इसी प्रकार आगे बढ़ते जाइए। ये यहाँ आ गए अपन, इसको चेक करेंगे। ये आपका ग्रीन चालू हो गया, ये हो गया ग्रीन। ये फिर आगे बढ़िए आप। बहुत इजी है दोस्तों, आप कर सकते हो। बहुत से दोस्तों ने मेरे को कमेंट किया था कि एलईडी बेल्ट को किस प्रकार रिपेयर किया जाता है। आप ध्यान से देखिए, वीडियो थोड़ा सा बड़ा ज़रूर बनेगा दोस्तों, पर इसको आप ध्यान से देखेंगे तो आप आसानी से कर सकते हो, आराम से कर सकते हो दोस्तों। ये यहाँ तक आ चुका आपका। इसके बाद और आगे बढ़िए आप, आगे बढ़िए। यहाँ आ गए अपन, यहाँ तक पावर आ रहा है आपका। ठीक है दोस्तों, और आगे चलते हैं। सॉरी, ये यहाँ आ गए, यहाँ तक पावर आ रहा है। ये पावर आ गई दोस्तों। अब इसको किस प्रकार करना है ये मैं आपको बताता हूँ। इसको ऐसे रखिए आप, स्विच ऑफ कर दीजिए। उसी प्रकार एलईडी को लीजिए, इसको भी छील लीजिए, और ये आपका सर्किट तैयार हो गया। इस एलईडी को भी आप इस प्रकार छील के एक सिरे पे आराम से लगा दीजिए। लगाने के तुरंत बाद ये लग चुका है। मैंने पहले बताया, अगर आपके पास सोल्डरिंग वायर हो, सोल्डर हो, तो आप इसको अच्छे से भी लगा सकते हो, और नहीं हो तो कोई बात नहीं, आप इस प्रकार भी इसको लगा के आराम से इसको हल्का सा से दबा दीजिए। दबाने के बाद पुनः वापस आप इसको व्यवस्थित करके स्विच ऑन कीजिए। स्विच ऑन करने देखिए दोस्तों, आपके तीनों सर्किट चालू हो गए, रेड, ग्रीन और ब्लू, आप देख सकते हो। ये देखिए टेस्टिंग लैंप से आपने किस प्रकार इसको मैंने चेक किया है। अभी हटा दीजिए, आपको पूरा क्लियर दिखाता हूँ। आपके तीनों सर्किट चालू हो गए हैं, ये देखिए तीनों सर्किट चालू है आपके। और ये आपका सर्किट है। सर्किट में एक्शन अलग अलग की जाती है। आप चाहो तो बहुत सारी एक्शन वगैरह रहती है फिक्स की। ये मुझे लगता है दोस्तों आपको ये चीज़ पसंद आई होगी, और मेरे दोस्तों को जो समस्या आ रही थी वो उससे हल कर सकते हैं, और ये अच्छा लगेगा आपको। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ताकि इससे मेरा आत्मविश्वास बल बढ़ेगा और मैं इससे भी अच्छा एक वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।